मैंने उससे मोहब्बत करने से पहले ये शर्त तो नहीं रखी थी कि वो मुझसे ज्यादा चाहिए। मोहब्बत में शर्तें नहीं होती तो अफसोस भी नहीं होना चाहिए। तो क्या हुआ अगर आज वो मेरे साथ नहीं? मैं आज भी उससे उतनी मोहब्बत करता, और इसलिए नहीं कि कोई और नहीं मिली,